असलामुअलैकुम जी, की हाल है? ठीक हो सारे दोस्त भरा? ठीक हो? अज जनाब बड़ा शुक्र मेरे का काम होया। मैं चढ़िया जनाब अंब उत्ते अंब लाने वास्ते ते मेरे को आके आस्ट्रेलियन पैरट बह गए। आस्ट्रेलियन तोता बजरी मेरे कोल आके जनाब मेरी बह गया ते कम ओह्दा मेरे ख्याल नाल होया है काफ़ी सहमे आया आके आराम नाल बह गया। आले दुआले देखदा पिया भाई केह्ड़ी लोकेशन कित्थे मैं बैठे। मैं चलो जी बह गए आके कर लैने थोड़ा बंदोबस्त। तो चेक करो जनाब बहुत उंचाई ते अंब दे उत्ते मैं जड़ा ने बैठे आ अंब ला रहा सी। तो आवाज़ आई है, मैं कि तोते की आवाज़ आई है। तो चेक किया तो जनाब आस्ट्रेलियन तोता जड़ा कोल ही बैठा सोटी ते ना डरदा सी पिया ना उड़दा सी पिया। तो जनाब मैं फिर हुण केह् करना एह्दा हल करिए जुगाड़ करिए एह्दे नाल, क्योंकि पाकिस्तानी अवाम जेह्ड़ी है हाल पत्तरकारी लैंदी है जुगाड़ कर ही लैंदी है। तो मैं सर छोटा भाई सी नाल उन्होंने कहा कि जाके डोर लैके आ निज़ाम करिए। जनाब डोर ना बना ली है भाई ते सोटी बन ली है नाल। जनाब हुण तुहानूं लाइव जेह्ड़ा फड़ के दिखाने तोता किंज फड़ी दा और कोई तुहाडे नाल इस तरह का चांस हो जाए कि तोता तुहाडा डरे भी ना, दूर खलो के तुसीं तोते नूं फड़ लो। जनाब नाट बनी है, देखो मैं पान लगा जनाब नाट तोते के गले च, तोते नूं फर्क ही नहीं पैना। देखो जनाब थोड़ा जिहा कैमरा हिल गया सी मेरे को क्योंकि उत्ते सी मैं जनाब पै गई नाट ते तोता बह गया साड़ी सोटी उत्ते जिकन ट्रेंड तोता है। देखो जी जनाब माशाल्लाह बड़ा तरीकेकार दे नाल आराम सकून नाल हुण खोलने की कोशिश करदा पिया। मैं इनू हिला रहा सोटी नूं भाई ना कर हुण बस कर जो कुछ तू करना हुण कर लिया, हुण अगला साडा कम्म है असीं केह् करना। देखो जनाब माशाल्लाह आस्ट्रेलियन तोता पकड़िया एक सोटी अंब ते दे बह दरख्त गई दे उत्ते बहुत ऊंचाई दे उत्ते। जनाब मेरी अज बड़ी गर्मी शदीद ये भी घबरेआ कि गर्मी ना धुप्प दे मारेआ ये साढ़े डेके लग गया। देखो जनाब चेक कर रहा ला लू के भाई लैंदी है या नहीं। चलो जी जिन्हें जिन्हें वीडियो अच्छी लगी लाइक करो।